हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एंसेंट हर्बल रेमेडी। फ्रेंड्स, आज हम आपको काला बांसा का प्लांट दिखा रहे हैं और आज हम काला बांसा के बारे में चर्चा करेंगे। इसको मैक्सिकन डेविल के नाम से भी जाना जाता है। ये देखिए, और इस समय गर्मी की शुरुआत हो चुकी है और इसमें बहुत ही ये सुंदर फूल आए हुए हैं। ये देखिए, पूरी फ्लावरिंग हो रही है और आपको पूरी काला बांसा की एक कॉलोनी आपको दिखाई दे रही है। उत्तराखंड के जंगलों के लिए खतरा बनता जा रहा है काला बांसा, ये आपने सुना भी होगा। और स्टेट वाइल्ड लाइफ बोर्ड ने भी इसकी रोकथाम के लिए वन विभाग को कार्य योजना बनाने के निर्देश दे दिए हैं, क्योंकि इस पौधे की खासियत होती है, ये पौधा अगर कहीं पर भी उग रहा है तो अपने आसपास और किसी भी वनस्पति को पनपने नहीं देता है और जो भूमि की उपजाऊ क्षमता है वो भी कम होने लगती है। हालांकि औषधीय गुणों से भरपूर है, लेकिन औषधीय गुणों से भरपूर होने के बावजूद ये पौधा पर्यावरण के लिए हानिकारक सिद्ध हो रहा है। मगर पिछले कुछ सालों से ये पौधा बहुत ज़्यादा पनप रहा है। और इस पौधे की एक खासियत बताएं हम आपको, तो जंगल में लगी आग के बाद बारिश होने पर यह ज़्यादा पनपने लगता है। ये पौधा जैसे नमी वाले स्थान हैं उन इलाकों में ज़्यादा पाया जाता है और ये उत्तराखंड के जैसे गढ़वाल है और कुमाऊं है, उन जंगलों में, विशेषकर पहाड़ी क्षेत्रों में काला बांसा विकराल रूप ले चुका है और ये कुल फॉरेस्ट एरिया के लगभग 40% भाग में फैल चुका है। तो फ्रेंड्स, ये तो गुच्छों में उगता है। देखो, जो शाखाएं जो होती हैं ये बंच बनाती हैं, शाखाएं गुच्छों में आती हैं इसकी। और जो इसकी जड़ें हैं, आप देख पा रहे हैं, इसके नीचे से देखिए, इसमें सहायक जड़ें निकलती हैं। ये आप देख पा रहे हैं किनारे से, ये कांटे नहीं होते, सहायक जड़ें होती हैं और ये पौधा पर्यावरण के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आज हम इसका आवास और इसके जो मेडिसिनल यूज हैं और जो भूषण रोकने में और मिट्टी को बांधने में जो इसकी तारीफ है, और विशेषकर खांसी और काली खांसी में जो इस पौधे की दवा असरदार होती है और वो दवा कैसे बनाई जाती है, तो उस विधि के बारे में हम आपको बताएंगे। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी जा रही जानकारी अच्छी लग रही हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो हम इस पौधे के अन्य नामों की बात करें तो नेपाली में इसको काली मुंटेट और अन्य नाम इसके हैं यूपेटरी, सिटकी और स्नैक रूट और वेलमार्ट इसको बोला जाता है। ये एक 12मासी जड़ी बूटी वाला पौधा होता है जो 1 मीटर से लगभग 4 मीटर तक लंबा हो सकता है और इसमें विपरीत ड्रावेल के आकार की दांतेदार पत्तियां होती हैं। आप देखिए, पत्तियां आपको ऐसी दिखाई दे रही हैं क्योंकि इसमें पत्तियां, इसकी पुरानी पत्तियां सूख चुकी हैं, फिर भी हमको इसकी पत्ती दिखाई। ये देखिए, ये इस टाइप की इसकी पत्तियां होती हैं। और एक विशेष बात हम बताएं कि इस पौधे में जो फूल होते हैं वो गुच्छे में आते हैं और ये मिश्रित फूल देर बसंत और गर्मियों में खिलते हैं। इसकी जो पत्तियां होती हैं 6 से 10 सेंटीमीटर लंबी और चौड़ाई में 3 से 4 सेंटीमीटर तक होती हैं। ये पौधा पशुओं के लिए विषैला होता है और जो हमारे घोड़ा पालक हैं या घोड़े के व्यवसाय से संबंधित जिनके कार्य हैं, तो वो लोग उसे ध्यान रखें कि इस
वीट का घोड़े अगर ज़्यादा लंबे समय तक सेवन करें तो उनको फेफड़ों की बीमारियां हो जाती हैं। इस पौधे का साइंटिफिक नेम है एग्राटीना एडिनोफोरा। इसको क्रॉफ्टन वीड भी बोला जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, और जो इसमें फूल आ रहे हैं इससे बहुत ही कीट पतंगे हैं, इससे अपना भोजन लेते हैं। इसमें कीट परागण होता है तो उनको भी ये भोजन मुहैया कराता है, या हम कहें कि भोजन का उनके लिए एक ये अच्छा सोर्स है। तितलियां हैं, अन्य जो कीट हैं, बीटल हैं, तो इससे अपना भोजन लेते हैं। अब हम बात करें कि रोगोपचार की। श्वास रोग और सर्दी है, जुकाम है, या जो कोल्ड की जो शिकायत या समस्याएं होती हैं उनमें ये पौधा बहुत ही आराम देता है। और पुराने काल से ही इस पौधे से दवाइयाँ बनाई जा रही हैं। ये शरीर के अन्य तरह के जो कीटाणु हैं उनको भी मारता है, कि ये एंटीबैक्टीरियल और एंटी वायरल प्रॉपर्टीज भी इसमें होती हैं। यह कफ निवारक भी माना जाता है। यह एक ऐसा पौधा है जो मिट्टी से सारी नमी और पोषक तत्व ले लेता है। इस पौधे को अगर आप नष्ट करना चाहें तो इसकी जड़ को उखाड़कर उल्टा कर दें कि जो इसकी जड़ ऊपर की ओर आ जाए, तो आसानी से नष्ट हो जाता है। और आमतौर पर इसे क्रॉफ्टन वीड बोलते हैं। और अगर हम मूल निवास बात करें तो ये मेक्सिको का नेटिव है। मेक्सिको के अलावा मध्य अफ्रीका, अमेरिका का इसको नेटिव माना जाता है और ये फैमिली एस्टिएसी के अंतर्गत आता है। तो फ्रेंड्स, आज आपने इस पौधे के अभी जो यूज हैं या जो इसकी विशेषताएं हैं उनके बारे में जाना। और अब हम जानेंगे कि काली खांसी या जो सूखी खांसी की समस्या हो जाती है तो उसकी दवा कैसे बनाई जाती है। काली और सूखी खांसी में ये पौधा बहुत ही कारगर माना जाता है। तो अब हम आपको बताते हैं कि काली और सूखी खांसी की दवा बनाने का तरीका। सबसे पहले आप काला बासे या इस पौधे के पत्तों को चुन चुन कर तोड़ लें, फिर पानी में धोकर साफ़ कर लें। आपने पत्तियां ले ली और उनको साफ़ भी कर लिया। इसके बाद आप लोहे की कढ़ाई में हल्की आंच पर भूनकर इन पत्तियों की राख बना लें। मतलब इन पत्तियों को आपको हल्की आंच में भूनते रहना है, इतना भूनना है कि इनकी राख बन जाए। फिर उस राख को छानकर कांच के जार में सुरक्षित रख लें। और अब हम जानते हैं कि आप इसकी मात्रा, जो आपने इसकी राख बनाई है इसकी पत्तियों से, तो आप कितनी मात्रा उसकी लें। सुबह आधा चम्मच पत्तों की राख और आधा चम्मच शहद को मिलाकर सुबह शाम चाटें। और उसके बाद कुछ समय तक कुछ भी न खाएं, तो आपको सूखी और काली खांसी में बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। और जो हमने आपको बताया है, आधा चम्मच काले बासे की पत्तियों की राख और आधा चम्मच शहद, जो ये मात्रा जो एडल्ट हैं, बड़े लोगों के लिए है। और अगर छोटे बच्चों को इसकी खुराक दी जाए तो छोटे बच्चों को इसकी कुछ कम मात्रा दी जाती है। तो आप इस मात्रा को 1/4 कर दें। 1/4 पत्तियों की राख और 1/4 1/4 चम्मच शहद उसको दें, तो उससे आपको काली खांसी और सूखी खांसी में बहुत जल्द आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आज आपने जाना काला बासे के बारे में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और फ्रेंड्स, अगर हम आपको दिखाएं कि इसकी जड़, ये देखिए इसकी ऐसी जड़ होती है, ये आप देख रहे हैं इसकी जो
झकड़ा जड़ ऊपर से होती है और ये मिट्टी को बांधने का काम करती है। और अगर कोई भी जगह जैसे कि कहीं पर पहाड़ी ढलान है, पहाड़ी इलाकों में, क्योंकि भूस्खलन होना तो आम बात है, अगर आपको कहीं पर भूस्खलन हो रहा है या भूसरण हो रहा है तो आप उस जगह में इस काले बासे को लगा दें। ये मिट्टी को बांधने में और भूसरण को रोकने में बहुत ही कारगर माना जाता है। और हो सकता है कि कुछ समय बाद जब समस्या कुछ कम हो जाए तो आप अपना कुछ स्थायी उपाय भी उस जगह पर, या अपनी जो आपकी पर्सनल ज़मीन भी हो सकती है या कोई आसपास सार्वजनिक स्थान भी हो सकता है, तो उसमें कर सकते हैं। तो आप इसका फर्स्ट एड कहें या हम तुरंत उपचार देने के लिए आप उस स्थान पर इस काले बासे को लगा सकते हैं, या इसके पौधों को भी लगा सकते हैं छोटे, ये आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं, क्योंकि ये तुरंत ही मिट्टी को बांधने और भूसरण को रोकने का काम करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।